बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफा। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी नए सिस्टम से गरज चमक बारिशें, तेज़ सर्द हवाएं, बर्फबारी का इम्कान। कहाँ पर इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल पर एक नज़र डालते हैं तो कमज़ोर मगरबी हवाओं का एक नया सिलसिला इस वक्त मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में दाखिल हो चुका है, जिसकी ज़ेर असरात की वजह से इस वक्त कालां, मंदियान, चित्राल, दीर, सुवात, बाबू सरटाप, जालाखंड, इसके अलावा मुजफ्फराबाद, कालाबाग, कोटली, मीरपुर, रावलाकोट, गिलगित, अस्तोर, इसकरदू, हज़ारा, हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास, जबकि किला सैफुल्लाह, योब, लोरालाई, मुस्लिम बाग, मच, कोयटिया में कहीं हल्के तो कहीं पर गहरे बादलों का राज है। चंद मकामात पर हल्की बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला जारी है। आने वाले चंद घंटों के दौरान बारिश की फैलाव में मजीद शिद्दत आएगी और मुख्तलिफ शहरों में बारिश का इम्कान है। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी नए सिस्टम से कोयटिया, चमन, ज़ियारत, मच, किला सैफुल्लाह, हरनाई, सिब्बी, बारखान, योब, नौशकी, खुजदार, इसके अलावा दीर, चित्राल, कालां, मंदियान, बाबू सरटाप, दुरू, शेपटाबाद, सुवाबी, मर्दान, बेशाम, बालाकोट, मालाकंड, पराचिनार, तूरखम, जबकि मुजफ्फराबाद, कोटली, मीरपुर, गिलगित, अस्तोर, इसकरदू, हज़ारा, हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास में भी कहीं कहीं पर हल्की बारिश और पहाड़ों पर अच्छी बर्फबारी का इम्कान है। नोट फरमा ले, बाकी सिंध, पंजाब में मौसम अबरालूद रहेगा, बारिश का इम्कान नहीं। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।